संदेवताय नमः, बालकृष्णाय नमः, राधे कृष्णाय नमः, सिद्धिविनायकाय नमः। मानो सुरगन तप फल पायो, जड़ू बनन ब्रज रसहित भायो, चिंतामणि मंडित फल देनी, भूमि लसती असीम छबनी। ऐसा लगता है कि जैसे देवताओं ने तपस्या का फल इस रूप में प्राप्त किया है और उन्हें ब्रज रस पान करने के लिए जड़ वृक्ष का रूप भी धारण करना अच्छा लगा है। चिंतामणि से जुड़ी हुई तथा फल देने वाली श्री वृंदावन की भूमि असीम शोभा से युक्त भली लगती है। जिन छवि सुमन फलन भिक्षावे, निज प्रतिबिंब डारी छवि छावे, डारन फलन झुकी अस लागे, पतिकन सुफल देन अनुरागे। उस भूमि की छवि को अपना प्रतिबिंब डालकर फूल और फल और भी बढ़ा देते हैं। फलों की भार से झुकी डालें ऐसी जान पड़ती है कि मानो पतिकों को ब्रज में वास का फल देने के लिए उत्सुक है। सुवासारी का वचन सुनावे, मनुफल हित साधकन बुलावे, चातक मोर चकोरन सोरन, रतिपति निरपति करत जस घोरन। तोता और मैना बोलते हैं तो ऐसा लगता है कि साधकों को उनकी साधना का फल देने के लिए वे बुला रहे हैं। चातक, सोर और चकोर के शब्द ऐसे लगते हैं मानो इनके मध्यम से रति के पति कामदेव रूपी राजा भी वृंदावन का कर रहे हैं। राजहंस कलहंस बहु, कोकिल मोर विभोर, सप्त सुरन बन बिमल जस, गान करत चौचोर। राजहंस सुंदर सुंदर अन्य हंस, कोकिल, मोर प्रेम में विभोर होकर सब स्वरों से श्री वृंदावन का निर्मल चारों ओर गान करते हैं। संदेवताय नमः, बालकृष्णाय नमः, राधे कृष्णाय नमः, सिद्धिविनायकाय नमः। श्री राधा शरणं मम, श्री राधा शरणं मम, श्री राधा शरणं मम, श्री राधा शरणं मम। सुधा सलिल रस पुरत सरावर, निरके पियन ललचत जिन सुरनर, वैर प्रवर्ति बुलाए सुआए। प्राणी वर्ग ससने सरसाए, अमृत के समान जल से सरोवर भरे रहते हैं, जिन्हें देखकर देवता और मनुष्य सभी पीने के लिए ललचाते हैं। संपूर्ण प्राणी अपने अपने बैर के स्वभाव को भुलाकर प्रेम से साथ साथ रहते हैं। मन मत मत तन मन जन केरे, इंद्रन विषय रत नहीं घेरे, अशुभ भाव प्रवेश नाई, असुन दिव्य धाम छवि छाई। कामदेव मनुष्यों के मन को नहीं मत्ता और इंद्रियों के विषय इंद्रियों को सताते नहीं। वहाँ पर अशुभ विचारों का प्रवेश नहीं होता। ऐसा ये दिव्य श्री वृंदावन धाम शोभा देता है। पावन धाम दरस से पायो, विधि सब विधि प्रकर स्तुति दिखायो, जहाँ जहाँ विधि निच नयन पसारे, आनंद रस बस सबन निहारे। ऐसे पवित्र धाम का दर्शन पाकर ब्रह्मा जी सब प्रकार से अपनी प्रकृति में स्थित हो गए और वे जहाँ जहाँ देखते थे उन्हें सब आनंद रस में डूबे दिखाई देते थे। पलक परमानंद चौदिसी छायो, कन कन उन रस सरसत पायो, विधि निरको हरि रसावेशन, कर प्रेमत लीला न प्रवेशन। चारों ओर परमानंद छाया हुआ था और ब्रज का कन कन रस से सरस होता हुआ पाया। ब्रह्मा ने देखा कि संत श्री कृष्ण रस के आदेश से युक्त मतवाले होकर लीलाएं कर रहे हैं। बाय कर दधि ग्रास सुहायो, ग्वालन बचरन खोजत धायो, जिन श्रुति बिनु कर पद की ही गायो, पकरन धावन पुनि बतरायो। उनके बाएं हाथ में दही का कौर है और ग्वालों और बछड़ों को कोचते हुए दौड़ रहे हैं, जिनके वेद बिना हाथ और पैर का बताते हैं और फिर भी ये बताता है कि वह पकड़ते और वह दौड़ते भी हैं। सोई ब्रह्म दधि ग्रस कर, धर कर सरस बिलास, सत्यम ज्ञान मनंत जिन, कीनो वेद प्रकाश। वही ब्रह्म दही का कौर हाथ में लेकर रस में लीला कर रहा है, जिसको वेद सत्य ज्ञान स्वरूप और अनंत कर बताता है। जैसी भी ब्रह्म तलक यो, ते सोई निरकी निशुभाग, सकन पुरा करत बिकल लकी, विद्यु न बलि बलि जात। जैसा ब्रह्मा ने पहले देखा था वैसा ही वह देखकर प्रसन्न होते हैं और व्याकुल होकर सखाओं को पुकारते हुए श्री कृष्ण को देखकर उनकी अल्पज्ञता की लीला पर बलि बलि जाते हैं। संदेवताय नमः, बालकृष्णाय नमः, राधे कृष्णाय नमः, सिद्धिविनायकाय नमः। श्री राधा शरणं मम, श्री राधा शरणं मम, श्री राधा शरणं मम, श्री राधा शरणं मम। हंस चाड़ी ब्रजभूमि आए,
सन कृष्ण चरण कमल न लपटाए, मनोनादि रविमान बुलायो, ब्रजरज लोटी लोटी सुख पायो। अपनी सवारी हंस को छोड़कर ब्रह्मा जी ब्रज की भूमि में उतर आए और संत श्री कृष्ण के कमल स्वरूपी चरणों में आकर लिपट गए। मानो उन्होंने अपने अनादिकालीन अभिमान को भुला दिया है और वे ब्रज की रज में लौट कर सुखी हो रहे हैं। जिन रज कन योगी ललचाने, अंग अंग उन विधि लपटाने, जब विधि वत्सहरन ब्रज आयो, ब्रज रज रस रस परस नहीं पायो। जिस ब्रज की धूली कणों के लिए योगी लोग ललचाते हैं, उन्हीं रज कणों को विधाता ने अपने अंग अंग में लिपटा लिया। जब ब्रह्मा बछड़े चुराने आए थे तब ब्रज रज का स्पर्श नहीं पाया था। गगन सब लीलन कीनो, रज महत्व तब नहीं चीनो, ब्रज रज ले ही मनो न्यान प्रकाशो, कृष्ण रूप उन अभिनय भासो। उस समय उन्होंने आकाश में स्थित होकर इन सब लीलाओं को किया था, इसलिए तब उन्होंने रज के महत्व को नहीं पहचाना। अब ब्रज रज को पाकर उनको ज्ञान हो गया और अब उनको संत श्री कृष्ण का रूप समझ में न आ गया। नैन न शुरु पुलकतन छायो, युगल चरण भी सिंचन भायो, सुधि सगलानी चरित जिन आवे, पुण्य हरि कृपा सोच सुख पावे। अब उनके नेत्रों में आंसू आ गए और उनके अंग पुलकित हो गए और वे अपने आंसुओं से संत श्री कृष्ण के दोनों चरणों को सींचने लगे। उन्हें अपनी की हुई बातें बड़ी ग्लानि के साथ याद आने लगी, किंतु फिर भी उनकी कृपा सोचकर सुखी होने लगे। उन प्रेमी लपनावल लामा, करतो नी मनु धपूरन कामा, अंशुवन रुकतन छिन उन नैनन, कड़तन उन मुख बिंद तो बैनन। उनका प्रेम से भरा हुआ अपनाव उनको मानो पूर्ण काम बनाने लगा। उनकी आंखों से क्षण भर को भी आंसू नहीं रुक रहे और उनके मुख से विनय के वचन भी नहीं निकल पा रहे। पुनि पुनि लोटत चरण तल, उन महिमा सुधि आए, उठत गिरत पुनि उठत उठत, आनंद उन सरसाए। उनकी महिमा की याद कर करके वे बार बार उनके चरणों में लौट रहे हैं। वे उठते किंतु फिर गिर पड़ते और फिर उठते, उनके हृदय में आनंद समा नहीं रहा है। संदेवताय नमः, बालकृष्णाय नमः, राधे कृष्णाय नमः, सिद्धिविनायकाय नमः। श्री राधा शरणम मम, श्री राधा शरणम मम, श्री राधा शरणम मम, श्री राधा शरणम मम। पुनि विधि चीत एक बारी, नयन झुके अपराध विचारी, प्राण सकन बचरा न छिपायो, मैं उन्हें वियोग दुख लायो। फिर ब्रह्मा जी एक बार उनकी ओर देख किंतु अपने अपराध का ध्यान करके उनके नेत्र झुक गए। उन्होंने सोचा कि इन प्राण प्यारे सखाओं और बछड़ों को छिपाकर उन्हें इनके वियोग का दुख दिया। उस अपराध क्यों न बारी, ब्रह्म पदन को नहीं अधिकारी, सोचिन गयो उचित भयो, मेरो सकल गर्व करी गयो। मैंने उनके प्रति ऐसा भारी अपराध किया है कि अब मैं ब्रह्मा के पद का अधिकारी नहीं रह गया और ये मेरा पद छिन गया, सो ये तो ठीक ही हुआ, इससे मेरा संपूर्ण गर्व समाप्त हो गया। कृष्ण चरण सुमृति न भुलाऊं, तो अजो में धन कहाऊं, करुण कारण मोय न भुलेऊ, मोह का दास जानी अपने हो। किंतु यदि इनके कमल स्वरूपी चरणों की स्मृति मुझे बनी रहे तो मैं आज भी अपने को धन्य मानूंगा। मुझे विश्वास है कि मैं बिना कारण के कृपा करने वाले संत श्री कृष्ण मुझे बुलाएंगे नहीं और मुझे अपना दास जानकर अपना लेंगे। बड़ा अपराध उदार बड़ोरे, मैं अति चंचल वे अति बोरे, रोम रोम उन बिनत दिखायो, अंजलि बांधी बिनय उन गायो। यद्यपि मेरा अपराध बहुत बड़ा है किंतु ये उदार भी तो बहुत बड़े हैं। मैं अत्यंत चंचल मति का हूँ किंतु ये तो अत्यंत भोले स्वभाव के हैं। ऐसा विचार करते ब्रह्मा का रोम रोम उनके आगे झुक गया और वे हाथ जोड़कर विनती करने लगे। प्रेम भक्ति उद्गम भगवाना, कंपित शरण करत गुण गाना, नैनन विरल सुवन सुधारे, गद बानिन विनय उचारे। भगवान तो प्रेम और भक्ति के उद्गम स्थान है। ऐसे भगवान का मैं कंपित स्वरों में गुणगान करने लगे। उनके नेत्रों में लगातार आंसू बह रहे थे और गदगद वाणी से विनती कर रहे थे। पलक पानी देना। वेदन उन स्तुति करत, श्रद्धा उत प्रसन्नाए, पुनि पुनि पुलकित गात उन रस विभोर छवि छाए। वे श्रद्धा से युक्त होकर प्रसन्न होकर वेदों के द्वारा उनकी स्तुति करने लगे। उनका शरीर बार बार पुलकित होता था और वे आनंद में डूबे हुए शोभा दे रहे थे। थैंक यू। ब्रह्मा जी द्वारा श्री कृष्ण का स्तुतवन। सुसुतत्य है, कृत्य कृत्य है, सुचिनित्य है, कोमल चरण,
पग पुनुपूरन कटी किन्नन कर संकन श्रुति कुंडलन नीलाभतन पीतांबरन विद्युत घन रति शोभने गल गुंज माल मराल गति घुंघराल बाल बन घने। ब्रह्मा जी कहते हैं कि आप सुंदर स्तुति करने योग्य हैं और सब प्रकार से पूर्ण काम है, सदा ही पवित्र हैं और आपके चरण अत्यंत कोमल हैं। आप पैरों में नुपुर और कमर में करधनी, हाथों में कंकन तथा कानों में कुंडल धारण करके सुशोभित होते हैं। आपका शरीर नीले रंग का है और आपका वस्त्र पीला है, इससे आपका बिजली से युक्त बादलों की तरह अत्यंत शोभा को प्राप्त है। आपके गले में गुंजों की माला है और आप हंस की सी चाल चलते हैं तथा आपके घने घुंघराले बाल सुंदर हैं। अंग कांति शांत सुहाती भांति विभति आनंद राशि अदर हसी मुरली लसी कांचनी कसीमो मन बसी करपाम कौर ललाम मृग मद खौर बाल सुहावनी दर वृशृंग लुकटी बुकटी कुटिल चितवनी कृपा बरसावनी। आपके अंग की शोभा तथा उस पर छाई शांति बड़ी सुहावनी लगती है और मुख पर चंद्रमा की सी छवि शोभा देती है। आपके होठों पर मुस्कान है और उस पर मुरली शोभा देती है और आपकी कमर में बंधी हुई कछनी हमारे मन में बस गई है। आपके बारे हाथ में सुंदर कौर है और आपके मस्तक पर कस्तूरी की खीर शोभा देती है, कस्तूरी की खौर शोभा देती है। आपके हाथ में श्रेष्ठ सिंह और लकुटिया है तथा आपके टेढ़ी बोहे हैं, फिर भी चितवन कृपा की वर्षा करती है। जे न्याय तन बिसरारी सब विधि हारी तब चरणन परे लीला कथा रस पान करी हे विनत चित सेवा धरे वा बिनु रहत चिन प्राण व्याकुल सोए जीवन मानही ते ही धरी धरी अर्जत तुम कह जीती जिन बस आनही। जो लोग ज्ञान के प्रयत्नों को छोड़कर सब प्रकार से हार मानकर तुम्हारे चरणों में आ जाते हैं तथा आपकी लीलाओं तथा कथा के रस का पान करके विनम्र होकर आपकी सेवा में चित्त लगाते हैं, उसके बिना उसके प्राण क्षण क्षण व्याकुल हो जाते हैं और आपकी सेवा को ही अपने जीवन की सफलता समझते हैं। वे तुमको अपने हृदय में बसाकर किसी से भी पराजित न होने वाले तुमको जीतकर अपने वश में कर लेते हैं। कल्याण मूल त्रिशूल हर तब भक्ति तज ज्ञान गहे तह व्यर्थ रम बरी अमित भ्रम तुषि कुट केवल श्रम लीने चरणन शरण तब पाए कर्मन योगी जन जर्पण किए बीनु ही प्रयास प्रकाश ज्ञानन पाए परम पदन लिए। आप कल्याण के मूल है, तीनों प्रकार के दुखों को दूर करने वाले हैं। ऐसे आपकी भक्ति को छोड़कर जो निराकार ब्रह्म की उपासना करते हैं वह व्यर्थ ही मन रमाकर अनेक भ्रम से भर जाते हैं, मानो वे चावल पाने के लिए धान की भूसी को कूटने का व्यर्थ परिश्रम करते हैं। इसके विपरीत भक्तजन तुम्हारे चरणों की शरण को पाकर अपने सब कर्म तुमको ही अर्पण कर देते हैं। इस प्रकार वे बिना ही परिश्रम के ज्ञान का प्रकाश पाकर परम पद को पा जाते हैं। निर्गुण सगुण दो रूप ज्ञान न भान निज बल को करे बिनु यत्न हस्तमालक सब ज्ञान तव चरणन परे माया पते तव विषय माया भ्रमित माया विन किए मोही भृत्य जानी कुकृत्य मम करु क्षमा विरदही चित लिए। आपके निराकार और साकार दोनों रूपों का ज्ञान कोई अपने बल पर नहीं पा सकता, किंतु तुम्हारी चरणों की शरण में आ जाने पर बिना प्रयत्न के सब ज्ञान ऐसे प्राप्त हो जाता है जैसे हाथ में रखा हुआ आंवला जानने में आ जाता है। हे माया के पति, तुम्हारे कठिन माया बहुत से मायावियों को भ्रमित करती रहती है, इसलिए प्रभु मुझको अपना सेवक जानकर मेरा अपराध क्षमा करो, क्योंकि ऐसी तुम्हारी महिमा गाई गई है। मम देशम ब्रह्मांड गणित रोम रोम प्रकाशते रवि किरण लह रजकन रसरिस तव रोम छिद्रन भासते असुरन दमन देवन शमन रसिकन रमन ब्रज जनन धन सदगति तुम्ही सदमति तुम्ही सदरति तुम्ही आनंद घन। आपके रोम रोम में मेरे ब्रह्मांड देह के समान अनंत ब्रह्मांड दिखाई देते हैं। जिस प्रकार से छेद से आने वाले सूर्य के प्रकाश में धूल के कण दिखते हैं, हे राक्षसों को मारने वाले, देवताओं को शांति प्रदान करने वाले, रसिकों के साथ विहार करके रस पिलाने वाले और ब्रजवासियों के जीवन घन तुम्हारे हमारी सदगति हो, तुम्हारी हमारी अच्छी बुद्धि हो और ये आनंद घन तुम्हारी हमारी अच्छी प्रेममय स्थिति हो। जिन चरण कृपा प्रसाद लही अनुपम अनुग्रह तब गही ते सचिदानंदमयी महिमा तत्व तो जानत सही। या हेतु हे हरि
जन्म कहू को मनुज पशु वंचनी धरू, तब दास बनी रही पास चरणन, आस सेवा की करूं। जो आपके चरणों की कृपा का प्रसाद पाकर आपके अनुपम कृपा के अधिकारी बन गए, वे ही आपके सत्य चित और आनंद से युक्त महिमा को भली भांति जान जाते हैं। इसलिए हरि, मैं किसी भी मनुष्य पक्षु पक्षी का नहीं भी जन्म प्राप्त करूं, मैं तुम्हारा दास बनकर और तुम्हारे चरणों के पास रहकर सदा तुम्हारी सेवा पाने की आशा लगाए रहूं। यज्ञ अगमय सुगमय बनी, ब्रज गोपियन गोवन रहे, धनी धान्य जिन असतन्य, पानन करन तुम पुनि पुनि चहे, घनी नंद ब्रज जन, सुखद घनक जिन पूर्ण ब्रह्म लगे सगे, जिन संग बिहरत लरत झगरत, भरत रस अंग अंग पगे। तुम यज्ञों के द्वारा प्राप्त नहीं किए जा सकते, किंतु वही तुम ब्रज की गोपियों और यहाँ तक कि गौओं के लिए भी सहज ही प्राप्त हो रहे हो। वे धन्य है जिनका स्तन पान करने के लिए तुम बार बार लालायित रहते हो। नंद के ब्रज के जन धन्य है जिनके संग सुहद और सगे संबंधी बनकर आप पूर्ण परात्पर ब्रह्म कर रहे हो, और जिनके रंग विहार करते एवं लड़ते झगड़ते उनको रस पान करा रहे हो तथा उनके अंग अंग से लिपटते हो। ब्रजभूमि बिच रस सिंच, कंतो किंच जन्म काहु को लहू, जिन सूती कोजती, सोई चरण रज तव जनन पावन चहु। जिन रूप निज दे अभय करी, तो ही अरुण मानत नहीं, जब पुतनादि देत सदगति, आगुन पा जानत नाही। इस ब्रज की भूमि में आपके प्रेम रस में सींचकर किसी और आकर्षित होकर मैं किसी का भी जन्म प्राप्त करूं, तो मैं आपका उन श्री चरणों की रज पाने के लिए लायलायित रहूं, जिसकी भी वेद के ऋचाएं सदा खोजती रहती है। जिन ब्रजवासियों को अपना स्वरूप देकर और अभय बनाकर फिर भी अपने को उनसे ऋण नहीं मानते, और जहाँ पूतनादिक पापियों को सदगति देकर भी अपने को उनसे ऋण नहीं मानते, उनके अवगुणों की ओर ध्यान नहीं देते। संदेवताय नमः, बालकृष्णाय नमः, राधे कृष्णाय नमः, सिद्धिकाय नमः, श्री संदेवताय नमः, राजा रामचंद्र।